तो दोस्तों क्या होगा जब हम अनारों को टेबल फैन के पंखियों से बांध कर उसको चलाए तो क्या अनार जल पाएगा या नहीं, या फिर किस तरह का व्यू होगा, किस तरह का नजारा जब अनार को जलाकर पंखा को चलाए। तो चलिए देखते हैं। सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब नहीं करते। लाल रंग का बटन नहीं दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है। जी हाँ दोस्तों, इस एक्सपेरिमेंट को किया है मिस्टर इंडियन हैकर चैनल वालों ने, तो इस वीडियो का क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है। एक्सपेरिमेंट के लिए सबसे पहले हमारे दिलदाज भाई ने अनारों टेबल फैन के पंखियों से बांध दिए, फिर इन सभी अनारों को एक साथ जला दिए और पंखा को चला दिए। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह का व्यू है, यानी अनार जल भी पाया है और व्यू देखिए, नजारा जो है वो कितना शानदार दिख रहा है।